बैक दोस्तों, स्वागत है फिर से एक बार आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये है हमारी यूनिकॉर्न 150। मेरी दोस्तों खुद की बाइक है और दोस्तों बाइक ने दोस्तों एक प्रॉब्लम दे दिया है। अभी मैं आपको प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। जैसे ही हम स्विच को ऑन करते हैं दोस्तों, गाड़ी को डालते हैं न्यूट्रल गियर में एंड दोस्तों न्यूट्रल हो चुके हैं। और जैसे मैं अभी इसे स्टार्ट करूँगा, आप एक चीज़ को अभी यहाँ पर देखना। जैसे मैं अभी इसे स्टार्ट कर रहा हूँ तो दोस्तों जैसे मैं बाइक को स्टार्ट कर रहा हूँ और ये बाइक में से जो दोस्तों साउंड जो आ रही है, अभी दोस्तों मुझे ये तो नहीं पता कि कैमरे में आपको साउंड आ भी रही है या नहीं, लेकिन अभी मुझे यहाँ पे क्लियर साउंड आ रही है। दोस्तों गड़ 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 करके आवाज़ आ रही है और जैसे मैं दोस्तों यहाँ पे क्लच प्रेस कर रहा हूँ तो ये आवाज़ जो है वो गायब हो जाती है। तो दोस्तों अभी आइडलिंग दोस्तों कम है गाड़ी की, तो मैं आपको थोड़ा सा बढ़ा के दिखा देता हूँ। अभी ये देखिए दोस्तों, अभी ये जो आवाज़ है, मैं जैसे ही इसका अभी क्लच ऑपरेट करूँगा दोस्तों तो ये आवाज़ चली जाएगी। ये देखिए दोस्तों, ये चली गई। मैंने यहाँ से क्लच को प्रेस कर लिया और अभी जैसे मैं यहाँ पे क्लच छोड़ रहा हूँ, ये देखिए दोस्तों आवाज़ स्टार्ट। तो दोस्तों आखिर में दोस्तों हमें इस प्रॉब्लम का भी सोल्यूशन देखना है और क्या दिक्कत हो गई इसी क्लच साइड में, जो ये आवाज़ दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इरिटेट कर रहा है बाइक चलाते वक्त। तो दोस्तों फटाफट से इसका क्लच कवर रिमूव कर लेते, ऑयल वगैरह ड्रेन कर लेते और देखते इसकी क्या प्रोसेसिंग है, क्या दिक्कत गाड़ी में हो रही है, क्यों हमें गाड़ी इतना इरिटेट कर रही है। फटाफट से दोस्तों इसे चेक करते हैं। दोस्तों फाइनली जो है मैंने इस प्रॉब्लम का दोस्तों ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा था, ये दोस्तों मैं अभी आपको 2 मिनट में दिखा रहा हूँ। लेकिन दोस्तों उससे पहले एक बात को दोस्तों क्लियर करनी थी मुझे। वो ये थी कि ये जो पार्ट्स दोस्तों जो होते हैं, इन्हें दोस्तों हमें कभी ना कभी जब हम इससे पहले खोलते हैं, सर्विस करते हैं, तब दोस्तों हमें चेक कर लेना चाहिए कि भाई बाइक में कोई साउंड तो नहीं है। क्योंकि दोस्तों ये साउंड पे बहुत दिनों से दोस्तों मैं मतलब बोल रहा था कि भाई आज खोलूँगा आज खोलूँगा आज खोलूँगा, लेकिन मुझे टाइम नहीं मैनेज हो रहा था। तो दोस्तों इस चक्कर में साउंड इतना बढ़ गया कि भाई ऐसा लग रहा था कि भाई इंजन तो अब टूट के ही गिरेगा नीचे, इतना मतलब इतना उसमें नॉइज़ आ रहा था। तो दोस्तों कोई बात नहीं, फाइनली जो वो है इस प्रॉब्लम क्यों आ रहा था मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। ये देखना अभी दोस्तों, यहाँ पे गौर करना। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक फ्लैश यूज़ करके बता देता हूँ। दोस्तों ये हमारी क्लच हाउसिंग है, जिसे हम क्लच बेल भी बोलते हैं। तो दोस्तों इस क्लच बेल में अभी यहाँ पे देखना, मैं इसे घुमा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये कितना कितना ज़्यादा घूम रही है। यानी कि दोस्तों इस क्लच बेल के दोस्तों जो रबर है वो रबर घिस चुके पूरी तरह से। और दोस्तों ये रबर घिसने की वजह से ही यहाँ पे दोस्तों साउंड आ रहा था, डक डक डक, एकदम बहुत तगड़ा वाला साउंड। तो दोस्तों इस साउंड का वजह दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे सामने ही है। कुछ दोस्तों, बहुत से दोस्तों मतलब कुछ दोस्तों जो हमारे मैकेनिक फ्रेंड्स होते हैं, वो दोस्तों बोलते हैं कि भाई गियर बॉक्स में इसके साउंड है। तो दोस्तों मुझे पता था मेरे बाइक में क्या साउंड है। तो दोस्तों बहुत से मतलब मैकेनिक लोगों ने भी, मतलब मेरे जो फ्रेंड्स हैं मैकेनिक, ऐसा नहीं उन्हें नॉलेज नहीं है, लेकिन दोस्तों उन्होंने उन 1-2 लोगों ने मुझे बताया था कि इसके गियर बॉक्स में जो बेरिंग्स है वो बेरिंग्स चले गए, इसकी वजह से ये आवाज़ आ रही है। लेकिन दोस्तों मुझे फाइनल 100% पता था कि ये आवाज़ जो है वो क्लच साइड की तरफ से, और यहाँ यहीं पे कोई दिक्कत है। तो दोस्तों दिक्कत हमारे सामने है। तो दोस्तों इस दिक्कत को अभी मुझे सॉल्व करना पड़ेगा, इसके क्लच बेल के दोस्तों जो रबर है वो रबर चेंज करके। लेकिन दोस्तों ये रबर चेंज करने के लिए अभी दोस्तों इससे सबसे पहले मैं बाहर निकाल लेता हूँ एंड आपको दिखा देता हूँ थोड़ा बहुत। तो अभी दोस्तों यहाँ पे ये 3 नट्स, ये स्क्रूज़ हमें खोलने हैं। इसके अंदर में दोस्तों एक नट होगा, उसे रिमूव करना है, सिंपल है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों ये 4 नट्स को लूज़ करना है और इसे भी दोस्तों लूज़ करना है। यहाँ पे 19 नंबर नट लगा है दोस्तों। एंड दोस्तों फाइनली इसके क्लच प्लेट भी दोस्तों अभी मैं चेक करूँगा। क्लच प्लेट चेक करने के साथ ही साथ में दोस्तों इसके जो रबर्स है वो इसमें इंस्टॉल कर देंगे दोबारा से नए वाले। तो दोस्तों ये मैं फ़िट नहीं करूँगा, मैं इसे डायरेक्टली लेथ पे ले जाके वहीं पे दोस्तों सारा कुछ करके मैं इसे ले आऊँगा। तो दोस्तों मैं भी कर सकता हूँ, लेकिन दोस्तों फ़िलहाल तो दोस्तों मुझे टाइम की थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, तो मैं इसे सीधा सीधा करवा के लाऊँगा एंड डायरेक्टली मैं आपको फ़िट करके इसका जो आवाज़ है ओरिजिनल जैसा था कंपनी का, सेम उसी तरीके से फायरिंग में इसका स्मूथ करके मैं आपको दिखाऊँगा। तो दोस्तों फटाफट से इसे ओपन कर लेते हैं एंड मैं आपको थोड़ा बहुत दिखा देता हूँ। देख सकते हैं ये मेरी नई बेल है दोस्तों, क्योंकि जो ओल्ड जो दोस्तों मेरी बेल थी वो बेल का दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा था एंड उसके रबर भी दोस्तों नहीं मिल रहे थे। सो दोस्तों हमने सीधे सीधे बेल को किया है चेंज। और अभी दोस्तों इसमें थोड़ा सा भी नॉर्मल भी प्ले नहीं है, एक बार मैं आपको इसे प्ले करके दिखाता हूँ।
अभी देखिए दोस्तों, इसमें ज़रा सा भी नॉर्मल भी दोस्तों प्ले नहीं है और इसी का दोस्तों नॉइज़ आ रहा था। तो अभी हम लोग दोस्तों फटाफट से इस बेल को इंस्टॉल कर लेते हैं। मैं आपको इंस्टॉल करते वक्त दिखाऊंगा एंड फटाफट से इसकी क्लच प्लेट वगैरह सारी कुछ असेंबली भी फिट कर लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं अभी इतना सारा दोस्तों ये बेल वगैरह लगा के फिक्स हो चुका है। यहाँ पे मैंने ये गियर भी हमारा डाल दिया। ये दोस्तों जो खाँचे वाली साइड रहती है ये बाहर रहती है और अभी यहाँ पे 4 स्प्रिंग में डाल दूँगा इस तरह से। एंड अभी दोस्तों इसके ऊपर हमारी जो पन्नी आती है उसे लगा देंगे। एंड दोस्तों फाइनल में जो 10 mm के बोल्ट्स आते हैं उनसे इसे टाइट कर देंगे। तो दोस्तों ये कुछ इस प्रकार की होती है। इसे थोड़ा क्लीन करेंगे एंड इसे इस तरह से यहाँ पे लगा देंगे। तो दोस्तों फटाफट से चारों बोल्ट्स को कर लेते टाइट एंड मिलते बाद में। तो दोस्तों देख सकते हैं अभी यहाँ पे पूरा टोटली फिट हो चुका है। अभी दोस्तों यहाँ पे दोस्तों हमारी जो ये कैप है इस कैप को हमें कुछ इस तरीके से एडजस्ट करनी है और यहाँ पे 3 स्क्रू लगा देने हैं। एंड दोस्तों फाइनल में ये जो हमारा जो ऑयल फिल्टर है दोस्तों इसे हमें क्लीन करना है और यहाँ पे इस तरीके से बस इसे प्रेस करना है। अभी दोस्तों इसके 3 स्क्रू लगा लेते हैं, क्लच की पैकिंग डाल लेते हैं, क्लच को थोड़ा बॉन्ड लगा यूज़ कर लेते हैं या फिर ग्रीस यूज़ कर लेते हैं एंड इसे फटाफट से पैचअप कर देते हैं। तो दोस्तों अभी मैं आपको डायरेक्टली ये 3 स्क्रू टाइट होने के बाद दिखाऊंगा। दोस्तों देख सकते हैं अभी यहाँ पे क्लच पैकिंग भी दोस्तों लगा के हो चुके हैं। पैकिंग को दोस्तों मैंने ग्रीस लगाया है, बॉन्ड नहीं यूज़ किया क्योंकि दोस्तों यहाँ पे कोई ज़्यादा स्क्रैचेस नहीं है। तो इसके लिए दोस्तों हमने इसे फिट कर दिया। और अंदर में दोस्तों हमारा जो दोस्तों क्लच बेरिंग को प्रेस करता है इसे एक बार चेक कर लेना। एंड फाइनल में जो है दोस्तों यहाँ पे बैकिंग के बाद दोनों डॉवल स्पिन और अभी इसे हम यहाँ से ऐसे इस तरीके से आहिस्ता से इसे हम यहाँ पे प्रेस कर देंगे। सिंपली दोस्तों इसे प्रेस करना है। ये देखिए दोस्तों ये बैठ गया। और अभी दोस्तों सारे बोल्ट्स को कस लेंगे अच्छे से एंड उसके बाद में जो है दोस्तों हमारा आगे का जो वर्क है उसे हम कंप्लीट कर देंगे। तो दोस्तों अभी यहाँ पे दोस्तों ये कुछ इस तरीके से होता है क्लच का होल्डर। और दोस्तों सारे बोल्ट्स को एक बार अच्छे से टाइट कर लेंगे। नीचे का दोस्तों ऑयल बोल्ट लगा देंगे और ऑयल इसमें न्यू इंस्टॉल करके मैं फटाफट से आपको स्टार्ट करके दिखाऊंगा क्योंकि दोस्तों बाइक में दूसरा कोई भी दोस्तों प्रॉब्लम नहीं है। तो बस यही दोस्तों एक मेजर प्रॉब्लम था इसका, तो उसे भी हमने सॉल्व आउट कर दिया है। अभी देखते हैं बाकी का बाद में। सारे बोल्ट्स को कस लेता हूँ, ऑयल इसमें चेंज कर लेता हूँ एंड बाद में मैं आपको स्टार्ट करके एक बार दिखाता हूँ इसकी फायरिंग किस प्रकार है। तो चलो दोस्तों फटाफट से इसे टाइट कर लेते हैं। तो बाइक को हमने स्टार्ट कर लिया है और अभी मैं इस पर यहाँ पे चोक इसका डाउन कर लेता हूँ। और दोस्तों यहाँ से जो आवाज़ आ रही थी डक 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 करके दोस्तों बहुत ज़्यादा नॉइज़ था। दोस्तों आवाज़ पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है। ये देखिए दोस्तों पूरा आवाज़ इसका चला गया है, वरना दोस्तों यहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉइज़ आती थी और अभी इसका प्रॉब्लम जो है सक्सेसफुली सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके साथ दोस्तों ये प्रॉब्लम हो रहा है तो दोस्तों इसका जो क्लच की बेल है दोस्तों उसे एक बार ज़रूर रिप्लेस कर देना। ये बेल मैं आपको एक बार वापस एक बार दिखा देता हूँ और दोस्तों इसका प्ले भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ज़रा प्ले चेक करना। ये देखिए दोस्तों ये पूरा आगे पीछे हो रहा है। तो दोस्तों इसका ही प्रॉब्लम था, तो प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो चुका है। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।